हेलो फ्रेंड्स, चोखा बाटी बिहार राज्य पूर्वी यूपी की देसी एवं पौष्टिक डिश है जो कि अब देश विदेश में पॉपुलर है। पारंपरिक तरीके से बाटी गोबर के उपले की आग में बनाई जाती है, लेकिन अब शहरों में ये व्यवस्था नहीं हो पाती। तो बाटी को माइक्रोवेव या ओवन में कैसे बना सकते हैं, आइए जानते हैं। सबसे पहले अपने ओवन को प्रीहीट करना है। ये उसी तरह से है जैसे रोटी बनाने से पहले हम तवा गरम करते हैं। अलग अलग माइक्रोवेव में अलग अलग सेटिंग हो सकती है। सबसे पहले कन्वेक्शन मोड पर रखें। 170 या 180 डिग्री सेंटीग्रेड पर लगाकर 5 मिनट तक हमें अपने ओवन को प्रीहीट करने के लिए छोड़ देना है। प्रीहीट करने के लिए हमने ओवन रख दिया है। आइए तब तक बाटी को तैयार कर लेते हैं। बाटी बनाने के लिए आटे की मोटी लोई लेकर उसमें हमें फिलिंग भरना है। चारों किनारे पकड़कर बीच में अच्छे से लाकर इसको मिला देना है। इसी तरह हम सारी बाटियां बना लेंगे। ओवन में एक स्टैंड आता है, हम इस स्टैंड पर सारे अपनी बाटियों को रख देंगे। फिर हम चेक करेंगे कि हमारा ओवन अच्छे से गर्म हुआ है कि नहीं। देखिए, ओवन हमारा प्रीहीट हो गया है। अब हम इसमें अपने बाटियों का भरा हुआ स्टैंड रख देंगे। बाटी स्टैंड में रखने के बाद माइक्रो प्लस कन्वेक्शन मोड की सेटिंग हम लगाएंगे। इसमें 170 या 180 डिग्री टेम्परेचर पर हम इसे रखेंगे। 10 मिनट के लिए हमें अपने माइक्रोवेव को इसी तरह से सेट करना है। जब हमारी बाटी अंदर पक रही होगी तो हमें बीच बीच में इसे चेक करते रहना है। ये देखिए, हमारी बाटी तैयार है और हमारी बाटी में इस तरह से क्रैक आ रहे हैं। इसका मतलब ये है कि अंदर से अच्छे से पक चुकी है। अब हमें बाटी को पलट देना है जिससे दूसरी तरफ से भी ये अच्छे से सिक जाए। अब दोबारा हम इसे ओवन में रख देंगे और 200 सेंटीग्रेड के टेम्परेचर पर हमें अपने बाटी को कलर चेंज होने तक फिर से पकाना है। ये देखिए, हमारी बाटी का कलर चेंज हो गया है और ये अच्छे से सिक चुकी है। अब इन्हें गरम गरम देसी घी के साथ खाएंगे और चोखे के साथ इसका स्वाद लेंगे। चोखा बाटी बनाने की पूरी प्रोसेस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन प्रेस करें। थैंक यू एंड हैव अ नाइस डे।